हम इनका ऑक्सीपुट चेक कर रहे हैं क्योंकि TMJ, C1 और ऑक्सीपुट स्कल का जो पार्ट होता है निचला हिस्सा, ये आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं. सो वी आर असेसिंग हिज ऑक्सीपुट एंड वी कैन clearly see the difference, right? It's going thum thou. Are you able to open your mouth now? है ना? अब प्रॉपर ओपन हो रहा है, बस पेन हल्का सा रह गया, वो भी अभी खत्म हो जाएगा. ये बाद में खोल के दिखाओ. Oh, it's much better now. पहले तो इतना सा खुल रहा था. प्रॉपर खुल रहा है, पर ऐसा लग रहा है कि जब लास्ट में जैसे प्रॉपर मुंह ऐसे ओपन हो रहा है ना, तो लास्ट में कुछ चुभ रहा है. ठीक है, एंड रेंज वाला उस पे एक मैं छोटी सी नीडल लगाऊंगा वो ठीक हो जाएगा. ठीक है, अब हाँ यही होगा. रिलैक्स होगा. प्रॉब्लम थी पहले प्रॉपर च्यू नहीं कर पा रहा था, माउथ भी ओपन नहीं हो रहा था, बट अब आफ्टर सिटिंग प्रॉपर हो रहा है. दिखाओ एक बार ओपन करके. गुड. प्रॉपर ओपन हो रहा है, माइन्यूट सा हल्का सा. वो भी निकल जाएगा. बाकी सब ठीक है, कोई इशू नहीं. अब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है. हाँ सब थैंक यू.